खुशनसीब जी प्लीज पिकअप द कॉल। खुशनसीब जी आप कहाँ पर हैं? आपका मोबाइल में फोन आया है, कृपया करके अपना फोन को रिसीव कीजिए। खुशनसीब जी आपको कोई दिल से याद किया है, कृपया करके अपना फोन को रिसीव कीजिए। खुशनसीब जी आप कहाँ पर हैं? आपका मोबाइल में बहुत देर से ही कॉल आ रहा है, कृपया करके थोड़ा सा ही टाइम निकाल के अपना फोन को रिसीव कीजिए। खुशनसीब जी आपको कोई चाहने वाले याद किए हैं, कृपया करके थोड़ा सा ही टाइम निकाल के अपना दोस्त से बात कर लीजिए। खुशनसीब जी प्लीज पिकअप द